من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله مولانا العظيم. बुजुर्गों और भाइयों, सूरह बकरा की पहली आयत की तफसीर चल रही थी। ये बतलाया था मैंने कि सूरह फातिहा के आखिर में रिसालत का मसला है। बंदे अल्लाह से दुआ करते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखाइए। अल्लाह ताला बंदों को सीधा रास्ता रसूलों के जरिए से दिखाएंगे, उन पर वहीया नाजिल करेंगे, किताबें नाजिल करेंगे, वो वहीया और किताबें आम लोगों को पहुंचाएंगे। अल्लाह ताला बंदों को सीधा रास्ता इस तरह दिखाते हैं। बंदे दो तरह के हैं, एक बंदे वो हैं जो अल्लाह के पसंदीदा मकबूल बंदे हैं, जिन पर आखिरत में अल्लाह की नेमत होगी, रहमत खासा होगी, मुनअम अलैहिम बंदे हैं। कुरान करीम में ऐसे मुनअम अलैहिम बंदों के बहुत तज़किरे आए हैं। उनका रास्ता हम देखना चाहते हैं। दूसरी किस्म के वो बंदे जिनसे अल्लाह सख्त नाराज हैं या थोड़े नाराज हैं, बहरहाल वो मग़दूब अलैहिम है या ज़ालिम है, उनका रास्ता हमें नहीं चाहिए, हम उनके रास्ते से बचे रहना चाहते हैं। ये मजमून पूरा करके फिर फौरन सूरह बकरा शुरू हुई है और उसकी ये पहली आयत है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। मैंने बताया था कि कुरान करीम में बाद जगह पर मुतअद्दद तरकीबें होती हैं और मुख्तलिफ तरकीबों से माना मुख्तलिफ हो जाते हैं। मैंने तरकीब बताई थी कि यहाँ हिया पोशीदा है, अलिफ लाम मीम हिया ज़ालिकल किताब, ये हिया मुब्तदा है और इसका मर्जा हिदायत है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। उस आयत में से मुंतजा करेंगे मर्जा और वो मर्जा है हिदायत, तो वो मर्जा हिया का मर्जा वो है, जो हिदायत तुम मांगते हो वो हिदायत ये अल्लाह की किताब, ये हिदायत तुम्हारी हिदायत है। यहाँ एक सवाल ये होता है कि इसको हिया पुशीदा मान करके इसको इधर जब हिया को मुब्तदा बनाएंगे और ज़ालिकल किताब को खबर बनाएंगे, पहली खबर, तो ला रैब फी दूसरी खबर होगी और हुदल लिल मुत्तकीन तीसरी खबर होगी। ऐसा करने की क्या जरूरत है?
عام طور پر جو لوگ سمجھتے ہیں اور کتابوں میں تفسیروں میں لکھا ہے کہ الف لام میم تو حروف متشابہات ہیں، اس کے بعد ذالک الکتاب مبتدأ ہے اور لا ریب فیہ پہلی خبر ہے اور ھدی للمتقین دوسری خبر ہے، ایسا کر لیں تو کیا حرج ہے؟ کوئی حرج نہیں، ایسا کرنا ہو ایسا کر لو، اس صورت میں مفہوم الگ ہو جائے گا. اور میں جو ترکیب بتا رہا ہے یا پوشیدہ مان کر کے تین خبریں لانے کی، اس صورت میں مضمون الگ ہو جائے گا. اور یہ مسئلہ مبنی ہے اس پر کہ قرآن کریم میں، پورے قرآن کریم میں ارتباط ہے یا نہیں ہے، یعنی ایک آیت دوسری آیت سے جڑی ہوئی ہے یا نہیں. ایک رائے یہ ہے، بہت پرانے زمانے سے ایک رائے یہ ہے کہ قرآن کریم میں کوئی ربط نہیں ہے. کئی فمتفق اللہ تعالیٰ نے بندوں کے لیے جو کارآمد باتیں ہیں وہ ارشاد فرمائی ہیں، بندے سنیں اور اس پر عمل کریں. اور وہ مثال دیتے ہیں کہ جیسے ایک باپ اور بیٹا دونوں ایک ساتھ کھانا کھا رہے ہیں، بیٹا پڑھنے میں دلچسپی نہیں لے رہا، تو باپ کھانا کھاتے ہوئے بچے کو سمجھا رہا ہے کہ دیکھ بیٹے، پڑھنے میں دلچسپی لے، ڈیٹرمنٹ یہ فائدہ ہے، وہ فائدہ ہے، وہ فائدہ ہے. وہ مسلسل بیان کر رہا تھا اور اچانک اس نے دیکھا کہ بیٹے نے بڑا سا لقمہ اٹھایا، تو اس نے اپنی بات روک کر کہا کہ اتنا بڑا لقمہ نہیں اٹھایا کرتے، یہ ٹھیک سے چبے گا نہیں، اور چبے گا ٹھیک سے نہیں تو معدہ اس کو صحیح ہضم نہیں کر سکے گا، لہذا چھوٹا لقمہ لو تاکہ اس کو اچھی طرح سے منہ میں چبایا جا سکے تو معدہ اس کو آسانی سے ہضم کر سکے. پھر اس کے بعد میں باپ وہ جو گفتگو کر رہا تھا کہ تعلیم میں دلچسپی لینی چاہیے، وہ گفتگو اس نے شروع کر دی. تو بیچ میں اس نے جو لقمہ چھوٹا لقمے سے چھوٹے لقمے لے کر کھانا چاہیے تاکہ اچھی طرح سے چبے، یہ بچے کی اچانک جو ضرورت سامنے آئی اس کے لحاظ سے باپ نے یہ بات کہی. بس باپ کے آگے کی اور پیچھے کی باتوں کے اور اس بات کے درمیان میں کوئی تعلق اور ربط نہیں، یہ لوگوں نے ایک مثال دی. لیکن دوسری رائے یہ ہے کہ نہیں، قرآن کریم میں ربط ہے، آیتوں کے درمیان میں بھی ربط ہے اور ہر آیت کے اجزاء کے درمیان میں بھی ربط ہے، اور حتیٰ کہ جو ہر آیت کے آخر میں جو فواصل ہیں، آخری حصے آتے ہیں، ان کا بھی آیت کے مضمون سے ربط ہے. اور یہی رائے زیادہ صحیح ہے، اور عربی میں بھی بہت تفسیریں لکھی گئی ہیں جس میں اس ربط کو واضح کیا گیا ہے. ہمارے اسی بامبے میں محائم شریف ایک جگہ ہے، وہاں ایک بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کی ایک تفسیر ہے، انہوں نے بھی اپنی تفسیر میں ربط کو بیان کرنے کا خاص اہتمام کیا ہے، مگر وہ عربی میں ہے اور حیدرآباد سے وہ کتاب چھپی ہوئی ہے، مگر ہر آدمی اس کو سمجھ نہیں سکتا ہے کیونکہ عربی میں ہے. اور اردو میں ہمارے حضرت تھانوی قدس سرہ نے بیان القرآن میں ہر جگہ پر ربط کا عنوان دے کر کے آیتوں میں آپس میں تعلق بیان کیا. پھر ابھی میں نے بھی تفسیر لکھی ہے، تفسیر ہدایت القرآن جو 8 جلدوں میں چھپ چکی ہے، میں نے بھی عنوان قائم کیے ہیں اور ایسے عنوان قائم کیے ہیں جن سے مضامین کے درمیان میں ارتباط سمجھ میں آ جائے. بہرحال صحیح راجح رائے یہ ہے، ایک معمولی آدمی، سمجھدار آدمی گفتگو کرے گا تو اس کی گفتگو بے ربط نہیں ہوگی، اس کی گفتگو کے درمیان میں ربط ہوگا. تو اللہ جو احکم الحاکمین ہیں، جو تمام حکیموں کے حکیم ہیں، ان کے کلام بے ربط کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ قرآن کریم میں ربط ہے، مگر ربط اتنا گہرا ہے کہ ہر آدمی کے بس کا اس ربط کو پانا نہیں ہے، بڑے لوگ ہی اس ربط کو پا سکتے ہیں. تو اگر یہاں آپ ہیا پوشیدہ مانیں گے اور تین خبریں لے آئیں گے تو پھر یہ پوری سورہ بقرہ سورہ فاتحہ کے ساتھ جڑ جائے گی، کہ سورہ فاتحہ کے آخر میں جو ہدایت کا سوال تھا، اس سوال کا یہ جواب ہے.
और कुरान करीम में जगह जगह पर कुरान करीम को हुदन लिन्नास कहा गया है कि अल्लाह की मर्सी है, मेहरबानी है, और ये अल्लाह की रहमत है और गाइडेंस है और रहनुमाई है। तो वो जो अल्लाह का वस्व जगह जगह कुरान का वस्व बयान किया गया है, वही वस्व यहाँ है। यहाँ रुक कर एक बात समझो, हिदायत पूरे कुरान करीम का वस्व है। वो आयत जो मैंने पहले बताई थी, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास, ये कुरान जो रमजान में उतारा गया है ये तमाम लोगों के लिए रहनुमा है। ये जो वस्व है ये सारे कुरान का है, मगर सारे कुरान का होने का मतलब ये नहीं है कि मजमूए का है, उसके हर हर जूज का भी ये वस्व है। लेकिन कितना जूज, एक मजमून जिसमें मुकम्मल होता हो, तो जिसमें मजमून मुकम्मल होता हो वो हिदायत और रहनुमाई है। सारा कुरान भी रहनुमाई हिदायत है, और उसका एक इतना जुज छोटा हिस्सा जिसमें एक मजमून मुकम्मल होता हो वो भी रहनुमाई। फिर इसको उलमा ने यूं कह दिया कि बड़ी एक आयत या छोटी तीन आयतें नमाज में पढ़ना फर्ज है। तो अब बड़ी एक आयत में कभी तो ऐसा होता है कि मजमून मुकम्मल नहीं होता, अक्सर तो हो जाता है, और छोटी तीन आयतों में तो मजमून कोई जरूरी नहीं कि मुकम्मल हो जाए। लिहाजा छोटी छोटी तीन आयतें पढ़ने से कैसे काम चलेगा, हिदायत कैसे बनेगी। छोटी चंद आयतें, छोटी तीन चार आयतें पढ़ो जिसमें मजमून मुकम्मल हो जाए, दो आयतों में मजमून मुकम्मल हो जाए तो वो हिदायत है, और बड़ी आयत में भी मजमून जब मुकम्मल होगा तब हिदायत होगी। देखो मेरे भाइयों, नमाज इसीलिए रखी गई है, और नमाज में दो चीजें वाजिब हैं, तकबीर तहरीमा कहो, और तकबीर तहरीमा कह करके इमाम साहब सना पढ़ें, ताकि इतनी देर में सारे मुक्तदी नियत करके वो भी तकबीर तहरीमा कहकर नमाज में शामिल हो जाए। फिर जब नमाज में शामिल सब लोग शामिल हो गए तो इमाम साहब सूरह फातिहा पढ़ेंगे, और सूरह फातिहा में हिदायत की दरख्वास्त आएगी, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये हर नमाज की हर रकअत में ये दरख्वास्त करना वाजिब है। दरख्वास्त दी, अब किसने दरख्वास्त दी, सब मस्जिद में जितने नमाज पढ़ रहे हैं सबने दरख्वास्त दी, मगर सब के बजाय सबकी तरफ से इमाम साहब जहरन पढ़ रहे हैं सूरह फातिहा, इमाम साहब पढ़ रहे हैं, और जब इमाम साहब ने वह कहा वलवालीन, तो सारी मस्जिद ने आहिस्ता से कहा आमीन। अल्लाह जहर को भी, जोर को भी सुनते हैं, आहिस्ता को भी सुनते हैं, और दुआ में आहिस्ता कहना अफजल है। तो सारी मस्जिद ने कहा आमीन। आमीन का क्या मतलब है, आमीन का मतलब है कि ए अल्लाह, ये जो इमाम साहब ने दरख्वास्त पेश की, दुआ की, ये अल्लाह ये दुआ कबूल फरमा। इसकी मिसाल लो, एक जमात है, उस जमात ने मोहतमीम को एक दरख्वास्त दी, तो तर्जमान ने वो दरख्वास्त लिखी, फिर सारी जमात ने उस पर दरख्वास्त दस्तखत किए, बस ये एक दरख्वास्त काफी है। अब हर हर तालिब इल्म अपनी अलग अलग दरख्वास्त लेकर जाए, इसकी जरूरत नहीं होती है। लिहाजा अब हर मुक्तदी को फातिहा पढ़ने की जरूरत नहीं है, इमाम ने फातिहा पढ़ ली और उस पर सबने सिग्नेचर मारी, आमीन कहा, तो ये दरख्वास्त गोया सारे मुक्तदियों की तरफ से हुए, और ये इमाम साहब इमाम हैं, लीडर हैं, और ये मतलब सारे मुक्तदियों के नुमाइंदे हैं, और उनकी तरफ से उन्होंने दरख्वास्त पेश की। जब दरख्वास्त दे दी तो अब अल्लाह की तरफ से जवाब आएगा। जवाब क्या आएगा, इमाम साहब पूरे कुरान में से कहीं से भी एक मुकम्मल मजमून पढ़ेंगे, यानी सूरत मिलाएंगे। सूरत मिलाने का मतलब ये है कि पूरे कुरान करीम में से कहीं से भी एक मुकम्मल मजमून पढ़ेंगे, गोया ये अल्लाह की तरफ से जवाब आया कि तुमने जो हिदायत का सवाल किया है वो हिदायत रहनुमाई, लो ये हिदायत रहनुमाई है। बस ये इमाम साहब
अल्लाह के नुमाइंदे हैं और अल्लाह की तरफ से कुरान करीम में से कहीं से भी पढ़ते हैं। इसलिए फातिहा पढ़ना भी वाजिब है और सूरत मिलाना भी वाजिब है और दोनों के मजमूए का नाम है किरात और किरात फर्ज है। इसीलिए कुरान करीम में फरमाया फ़क़रऊ मा तैसरा मिनल कुरान और हजरत इमाम बुखारी अलैहि रहमान ने बुखारी शरीफ में बाब कायम किया है बाब वुजूबिल किरा, नमाज में किरात फर्ज है, फातिहा का बाब ने कायम किया बुखारी शरीफ में फातिहा का बाब ने कायम किया बाब वुजूबिल किरा। किरा में दो चीजें दाखिल हैं, एक दरख्वास्त और दूसरा जवाब। सूरह फातिहा पढ़ो और उसके साथ सूरत मिलाओ और इसी मकसद से नमाज रखी गई है। यहाँ रुक कर एक सवाल पैदा होता है कि ये जो तकरीर आप कर रहे हैं ये तो तीन नमाजों में तो फिट है, जहरी तीन नमाज है, उसमें इमाम फातिहा पढ़ता है और उस फातिहा पर लोग आमीन कहते हैं, फिर इमाम कुरान पढ़ता है, कहीं से भी मजमून मुकम्मल पढ़ता है, फिर रुकू करता है, लेकिन दो नमाज तो साइलेंट हैं, खामोश हैं, उसमें तो इमाम क्या दरख्वास्त देता है, मुक्तदियों को कुछ पता नहीं और अल्लाह की तरफ से क्या जवाब आता है ये भी कुछ नहीं है, ऐसा क्यों है? यानी तीन नमाजें लाउड क्यों हैं, जहरी क्यों हैं और दो नमाजें खामोश क्यों हैं? ये एक सवाल है जो आमतौर पर लोगों के जहनों में आता है और कोई मौलाना साहब इसका जवाब नहीं दे सकते हैं कि दो नमाजें क्यों हैं। तालिबे इल्मों ने हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से और दूसरे सहाबा से ये सवाल किया था कि तीन नमाजें जहरी क्यों हैं, दो सिर्री क्यों हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि जो नमाजें हुजूर ने हमें जहरी पढ़ाई थी वो हम तुम्हें जहरी पढ़ाते हैं और जो नमाजें हुजूर ने हमें सिर्री पढ़ाई है वो हम तुम्हें सिर्री पढ़ाते हैं। बस इतना ही जवाब दिया। फिर तालिब इल्मों ने सवाल किया कि ये जो दो नमाजें हैं जिस जो सिर्री हुजूर पढ़ाते थे उन दो नमाजों के अंदर हुजूर किरात करते थे? तो हजरत अम्मार इब्ने यासिर ने फरमाया कि हाँ करते थे। तो तालिब इल्मों ने पूछा कि आपको कैसे पता चलता है कि करते थे? तो उन्होंने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी हिलती थी, उससे हम समझते थे कि हुजूर पढ़ रहे हैं। यह रिवायत है, मालूम हुआ कि दाढ़ी इतनी होनी चाहिए कि पढ़ते हुए हिले। अगर खशखशी दाढ़ी है, मौदूदियों जैसी दाढ़ी है तो वो तो सारा जबड़ा हिलेगा, दाढ़ी थोड़ी हिलेगी। और दाढ़ी एक मुश्त है, लंबी है तो पढ़ते हुए वो हिलेगी। तो ये जो कुछ लोग हमारे भाइयों में से कुछ लोग हैं जो खसखसी दाढ़ी रखते हैं, कुछ उससे बड़ी रखते हैं, बल्कि अब तो हिंदू भी दाढ़ी रखने लगे हैं, कुछ बड़ी दाढ़ी रखते हैं, तो ऐसे मुसलमान भी दाढ़ी रखते हैं, तो मैं उनसे एक बात कहता हूँ कि देख भाई, एक तो वो मुसलमान हैं जो काफिरों जैसा चेहरा रखते हैं, हिंदुओं जैसा चेहरा रखते हैं, चल छोड़ उन्हें, तू तो वो बंदा है अल्लाह का, तू तो दाढ़ी रख रखी है तूने, फिर तूने दाढ़ी ये हिंदुओं जैसे क्यों रखी है, मौदूदियों जैसे क्यों रखी है, नबी ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी दाढ़ी रख ताकि कुछ सवाब मिले, ये जो तू मौदूदी जैसी दाढ़ी रख रहा है और हिंदू जैसी दाढ़ी रख रहा है इसमें क्या सवाब मिलेगा? ठीक है भाई, तू दाढ़ी मुंडाने का गुनाह, हराम का गुनाह से तू बच गया, लेकिन सवाब तो तुझे दाढ़ी रखने का नहीं हुआ, तो हुजूर जैसी दाढ़ी रख। हुजूर की दाढ़ी कैसी है? इतनी एक मुश्त दाढ़ी होती थी कि जब आदमी किरात करेगा, सिर्रन आहिस्सा से किरात करेगा, तब भी वो दाढ़ी ही लेगी। यहाँ रुक कर मसला समझो, बाल बंदे होते हैं जो सिर्री जो नमाज पढ़ते हैं और उनके होठ बंद हैं और वो मन में पढ़ते हैं, उनकी नमाज नहीं होती है। किरात सिर्री मैंने पहले भी बताया था कि तसहीह हुरूफ अदना दर्जा है, जुबान हिले, मखरज पर लगे, हुरूफ की अदायगी हो और जब ये होगा तो दाढ़ी हिलेगी।
تو بہرحال اس حدیث شریف میں ہے کہ صحابی نے کہا کہ ہم حضور قرات کرتے تھے, ہم اس طرح اس سے پہچانتے تھے کہ حضور کی داڑھی ہلتی تھی. اس کے علاوہ ایک حدیث اور ہے, نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سری نمازوں میں فاتحہ کی کوئی آیت تو جہرن نہیں پڑھتے تھے, لیکن فاتحہ کے بعد میں جو سورت ملاتے تھے تو اس سورت میں سے کبھی ایک دو آیتیں حضور جہرن پڑھتے تھے تاکہ مقتدیوں کو پتا چلے کہ حضور کون سی سورت پڑھ رہے ہیں اور کتنی مقدار سورت کی پڑھنی چاہیے. یہ لوگوں کو پتا چلے اس لیے حضور جہرن پڑھتے تھے. یہ حدیث ہے, یہ سنت نہیں ہے. آج دنیا میں کوئی امام ظہر اور عصر میں بعض ایک دو آیتیں جہرن نہیں پڑھتا. جب یہ حدیث ہے اس عمل کیوں نہیں کرتے؟ غیر مقلد جو کہ جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں, کہ اہل حدیث, ہم تو اہل حدیث نہیں, ہم تو اہل سننا ہیں, سنت پر عمل کرنے والے ہیں. لیکن جو اہل حدیث اپنے آپ کو کہتے ہیں, جو بھی حدیث ملے اس پر عمل, تو اس حدیث پر عمل کرو نا. ظہر اور عصر میں سورت میں سے بعض آیتیں جہرن پڑھو, نہیں پڑھتے. کیوں؟ اس لیے نہیں پڑھتے کہ یہ حضور تعلیم کے لیے کرتے تھے تاکہ مقتدیوں کو تعلیم ہو جائے کہ حضور یہ سورتیں پڑھ رہے ہیں. یہ جہر کرنا سنت نہیں ہے. اگر سنت ہوتا تو پورا فاتحہ اور پوری سورت جہرن پڑھی جاتی, حالانکہ دو نمازیں خاموش ہیں. تو کل میں نے بتایا تھا کہ سنت اور حدیث میں فرق ہے. حدیث, یہ حدیث ہے, حضور ایک دو آیتیں جہرن پڑھتے تھے, یہ حدیث ہوں گے, یہ سنت نہیں ہے. چنانچہ ساری دنیا میں کوئی مسلمان ان دو نمازوں کے اندر یہ آیت, ایک دو آیتیں جہرن نہیں پڑھتا. بہرحال میں یہ بتا رہا تھا کہ یہ جو اگلی سورہ سورہ بقرہ آ رہی ہے, یہ سورہ بقرہ کو سورہ فاتحہ کے ساتھ لنک ہے, اس کے جوڑنا ہے اس کو. اور وہ جوڑیں گے اسی طرح سے کہ ہدایت کی درخواست ہے, اس کی طرف لوٹنے والی ضمیر ہیا پوشیدہ مانی جائے اور ذالک الکتاب کو اس کی پہلی خبر بنائی جائے. یہاں ایک سوال ہے کہ قرآن تو یہ سامنے رکھا, پڑھنے والا پڑھتا ہے, الف لام میم ذالک الکتاب, اور ذالک عربی میں اس میں اشارہ بعید ہے, دور کوئی چیز ہو تو اس کے لیے ذالک آتا ہے اور جو قریب ہو اس کے لیے ھذا آتا ہے. پھر یہاں قرآن تو سامنے ہے, پڑھنے والا پڑھ رہا ہے, اس کے منہ میں ہے, اس کے دماغ میں ہے, پھر اس کو ھذا الکتاب کیوں نہیں کہا, ذالک الکتاب کیوں کہا؟ میرے بھائیو, اس سوال کا جواب یہ ہے کہ یہ جو قرآن کریم یہاں ہے یا جو قاری پڑھ رہا ہے اور ہم سن رہے ہیں, اصل یہ قرآن نہیں ہے. اصل تو قرآن لوح محفوظ میں ہے. قرآن اللہ کا کلام ہے اور وہ سب سے پہلا اس کا جو پیکر محسوس ہے, تمثل ہے, وہ اللہ کا کلام اصل میں لوح محفوظ میں ریکارڈ ہوا. سورہ بروج کے آخر میں اس کا تذکرہ ہے, بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ. تو یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کا کلام سب سے پہلے لوح محفوظ میں ریکارڈ ہوا. پھر اس کے بعد میں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول قرآن کا وقت آیا, تو تمام نبیوں پر وحی جبرائیل لاتے ہیں اور جبرائیل لوح محفوظ تک نہیں جا سکتے, اس لیے کہ لوح محفوظ جبرائیل سدرۃ المنتہا تک ہی جا سکتے ہیں, بارڈر کی جو بیری ہے اس تک جا سکتے ہیں, اس سے آگے نہیں جا سکتے. اور لوح محفوظ اس سے سدرۃ المنتہا سے بہت آگے. اب وہی لے کر آئیں گے جبرائیل اور وہاں تک لوح محفوظ تک تو جا نہیں سکتے. تو اس لیے جب نزول قرآن کا وقت آیا تو ایک رمضان میں شب قدر میں سارا قرآن لوح محفوظ سے ایک بار کی پہلے آسمان پر بیت معمور میں اتار دیا گیا.
जैसे जमीन पर काबा शरीफ है, इस काबा शरीफ के तरह से पहले आसमान पर एक अल्लाह का घर है जिसकी फरिश्ते जिसका तवाफ करते हैं, इबादत करते हैं, उसका नाम है बैत मामूल। सारा कुरान करीम लोहे महफूज से बैत मामूल में एक बार ही उतार दिया गया। क्यों उतार लिया गया? ताकि अब अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जिब्राइल अलैहिस्सलाम बैत मामूल में से कुरान का वो हिस्सा चंद आयतें लेकर हुजूर के सामने पहुंचाएंगे और हुजूर के सामने पढ़ेंगे। अब उनको जहां लोहे महफूज तक तो हो जा नहीं सकते, लेकिन बहरहाल असल ये इसकी पूरी तफसील है। इसको इतना समझ सकते हैं कि पूरा कुरान लोहे महफूज में से एक बार की बैतुल मामूल में क्यों उतारा गया? मैंने बताया कि इसलिए कि वहां से वही जिब्राइल लेकर आएंगे और जिब्राइल लोहे महफूज तक नहीं जा सकते और कुरान असल में लोहे महफूज में है, तो इसलिए यहां उतारा गया ताकि यहां से हसब हुक्म आयतें हुजूर को पहुंचाएंगे। तो इससे इतना समझो कि असल कुरान लोहे महफूज में है और लोहे महफूज मैंने कहा कि सिदरतुल मुंतहा से बहुत परे है, बहुत दूर है, तो हमारे एतबार से भी बहुत परे है और बहुत दूर है। एक मसला है, उस मसले को आप नहीं समझ सकते लेकिन बगैर समझे सुन लो। वो मसला ये है कि कुरान अल्लाह का कलाम है और कलाम नफसी है, तो असल तो कलाम अल्लाह का कलाम है और कलाम नफसी है। कलाम नफसी को आप नहीं समझ सकते। ये कलाम नफसी लोहे महफूज में मुतमसल हुआ, उसका वजूद हुआ, तो ये जो लोहे महफूज में मुतमसल हुआ, फिर वहां से बैत मामूर में मुतमसल हुआ, फिर वहां से हुजूर पर आया और हुजूर ने किताबों में लिखवाया, और आज जो कुरान छपे हुए हैं और आज जो कारी साहब पढ़ रहे हैं, ये सब अल्लाह के कलाम पर दलालत करते हैं। असल तो अल्लाह का कलाम है जो कलाम नफसी है, जो लेकिन उस कलाम नफसी तक तो हम नहीं जाते हैं। जो उसका पहला पैकर महसूस लोहे महफूज में है, वो लोहे महफूज हमसे बहुत दूर है, इसलिए कहा ज़ालिकल किताब, वो अल्लाह की किताब है जो लोहे महफूज में जिसका तमस्सुल हुआ है, वो अल्लाह की किताब है। आगे एक मजमून है जिसको लोग जानते नहीं है, वो मजमून हजरत नानोतवी आपके दारुलूम देवबंद के बानी हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नानोतवी, उन्होंने वो बात मजमून लिखा है और उनकी एक उर्दू में किताब है जवाब तुर्की बतुर्की। वो पहले ये इस नाम से किताब छपती थी, अब वो बराहीन कासमिया के नाम से किताब छपती है और ये किताब शियों के रद्द में है। एक शिया ने किताब लिखी और उसमें अहलु सुन्ना को खूब जी भर कर के गालियां दी, तो उसका जवाब लिखा हजरत के एक शागिर्द ने और उसने भी जी भर कर के जवाब गालियां दी, लेकिन उसने जो गालियां दी थी उसमें मसाइल भी थे, उन मसाइल का जवाब ये दे नहीं सकते थे, तो वो मसाइल का जवाब हजरत नानोतवी ने अंदर बढ़ाया था, तो इसलिए पहले तो नाम था जवाब तुर्की बतुर्की, गालियों का जवाब गालिया, लेकिन फिर बाद में उसका नाम बदल दिया कि तुर्की बतुर्की को कोई समझता ही नहीं, तुर्की बतुर्की एक मुहावरा है जिसको कोई समझता नहीं, तो नाम बढ़ा दिया बराहीन कासमिया, मसाइल के जो मुदल्लल जवाब हजरत ने दिए हैं उनसे नाम रखा बराहीन कासमिया। तो हजरत ने बराहीन कासमिया में ये मजमून बयान किया है कि अल्लाह की जितनी भी किताबें नाजिल हुई हैं वो सब अल्लाह की किताबें थी, अल्लाह का कलाम नहीं था। अल्लाह का कलाम सिर्फ ये कुरान करीम है, दूसरी किताबें अल्लाह की किताबें थी। और हजरत ने दलील पेश की है कि पूरे कुरान करीम में तमाम साबिका किताबों को अल्लाह की किताबें, अल्लाह की किताबें, अल्लाह की किताबें यही कहा गया है, अल्लाह का कलाम कहीं नहीं कहा गया है। कुरान करीम में अल्लाह का कलाम सिर्फ कुरान करीम को कहा गया। फिर हजरत ने एक सवाल का जवाब दिया है कि पहले पारे में ये आयत आई है बनी इसराइल के ताल्लुक से कि यस्मऊना कलाम अल्लाह सुम्मा युहर्रिहूनहू,
कि बनी इसराइल अल्लाह का कलाम सुनते हैं फिर उसमें हेर फेर कर देते हैं। बाद लोगों ने कहा कि अल्लाह का कलाम यानी तौरात। हजरत नानोतवी ने कहा कि अल्लाह का कलाम तौरात यहां मुराद नहीं है, बल्कि जब तौरात लेकर के मूसा अलैहि सलाम आए तो कौम ने कहा कि ये तौरात अल्लाह की किताब है, हम कैसे जाने, हम नहीं मानते। तो हजरत ने फरमाया कि तुम अपने कौम के कुछ लोग मुंतखब करो, मैं उनको तूर पर ले जाकर अल्लाह से हम कलाम कराकर बतलाऊं कि इनको एक तौरात मैंने दी है। तो उन्होंने कौम के 70 सरदार मुंतखब किए जिनको मूसा अलैहि सलाम लेकर तूर पर गए और अल्लाह का कलाम उन्होंने सुना कि ये तौरात मैंने दी है। वह उन्होंने उन 70 ने आकर अपनी कौम में कहा कि हमने कलाम तो सुना लेकिन किसी को देखा नहीं कौन बोला। तो कहा वो जो 70 आदमियों ने कलाम सुना था वो मुराद है, यस्मऊना कलाम अल्लाह सुम्मा युहर्रिबूनहू मिन बादि मा अक़लू। तौरात मुराद नहीं, तौरात अल्लाह की किताब है। और उसकी दलील ये है कि जब बनी इसराइल को लेकर मूसा अलैहि सलाम समंदर से पार हुए, आगे मैदान तीह में पहुंचे, तो कौम ने कहा कि हमारे लिए अल्लाह के यहां से कोई किताब लाइए ताकि हम उस पर अमल करें। तो मूसा अलैहि सलाम ने दुआ की कि अल्लाह मुझे किताब इनायत फरमाए ताकि मेरी कौम उस पर अमल करे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम तूर पर चले आओ, और पहले कहा कि एक महीने के लिए आओ। गए तूर पर एक महीने के लिए गए। कौम से ये कहा था कि मैं तूर पर जा रहा हूँ, एक महीने के लिए जा रहा हूँ, और अल्लाह अपनी किताब इनायत फरमाएंगे, वो किताब मैं लेकर आऊंगा। ये जो तूर पर एक महीने के लिए गए हैं तो जाहिर है अकेले थोड़े गए होंगे, साथ में खुद्दाम भी होंगे, खाने पकाने का सामान भी होगा, एक महीने तक भूखा थोड़ी रहेगा। और तख्तियां भी हजरत साथ में ले गए हैं, और तूर पर जाकर के तौरात का नुजूल शुरू हुआ। जिब्राइल वही लेकर आते हैं, थोड़ी सी वही पहुंचाते हैं, उस वही को मूसा अलैहि सलाम तख्तियों में लिखते हैं। अच्छा, ये जो वही आती है, अल्लाह का कलाम नहीं आता था, जिब्राइल का कलाम होता था, या जिब्राइल का भी कलाम नहीं होता था, मूसा अलैहि सलाम अपने कलाम में लिखते थे। जैसे ये तमाम हदीस हैं वही हैं, लेकिन ये जिब्राइल का भी कलाम नहीं, ये कलाम हुजूर का है लेकिन है वही। तो इसी तरह से गुजिश्ता तमाम किताबें जो थी वो वही थी, अल्लाह की वही थी, मगर कलाम या तो जिब्राइल का था या पैगंबर का कलाम था, और उसे वो जितनी वही आती थी उसे लिखते जाते थे। 30 दिन, एक महीना पूरा हो गया और तौरात का नुज़ूल पूरा नहीं हुआ, तो 10 दिन एक्सटेंशन कर दिया, तो 10 दिन और बढ़ा दिए, और 10 दिन के अंदर वही आती रही। 40 दिन में तौरात का नुज़ूल मुकम्मल हुआ। ये जो 10 दिन बढ़ाए, इस 10 दिन में पीछे गुमराही फैली, पीछे सामरी ने किप्तियों से जो जेवर लाए थे उन जेवरों से बछड़ा बनाया, यानी धड़ बनाया, और उसमें ऐसे सुराख रखे कि उसमें हवा निकलकर जब दूसरी तरफ निकलती थी तो वो बछड़ा रामता था, जैसे गाय बोलती है इस तरह से बोलता था। तो लोग मफ्तून हो गए, और उसने लोगों से कहा कि देखो खुदा तो ये है, मूसा खुदा ढूंढने के लिए तूर पर गए हैं, वो ढूंढ रहे हैं, खुदा उनको मिला नहीं, खुदा तो यहाँ है, क्योंकि मूसा कहकर गए थे कि मैं एक महीने के लिए जा रहा हूँ, एक महीना पूरा हुआ क्यों नहीं आए, मूसा ने कौन को खुदा नहीं मिला। तो ये जो एक्सटेंशन हुआ, 10 दिन का इजाफा हुआ, वो गुमराही का पीछे सबब बन गया। यहाँ रुक करके एक बात समझो, हमारे एक बहुत बड़े आदमी हैं, उन्होंने ये बात एक मुहम्मल की बात कही कि मूसा अलैहि सलाम तूर पर गए तो पीछे 580,000 लोग गुमराह हुए, तो पीर साहब खानका में चले गए, पीछे कौम गुमराह हो गई। एक साहब ने ये बात कही, ये नहायत मुहम्मल बात है, इसमें पैगंबर की सख्त तोहिन है।
सबसे पहली बात तो ये है कि मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर गए थे तो खुद गए थे या अल्लाह मियां ने बुलाया था? वादना मूसा सलासीना लैलतन, तो जब अल्लाह ने बुलाया था तो अगर ये गुमराह हुए तो इल्जाम मूसा अलैहिस्सलाम पर आएगा या आगे जाएगा अल्लाह पर? किस पर इल्जाम आएगा? दूसरी बात यह है कि मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर गए थे तो पूरी कौम को बेसहारा थोड़े गए छोड़कर गए थे, दूसरा पैगंबर मौजूद था, हारून अलैहिस्सलाम कौम में मौजूद थे और ये कहकर गए थे कि उखलुखनी फी कौमी व असलिह वला तत्तबि सबील अल मुफ्सिदीन। तो क्या हर दाई का हर वक्त कौम में होना जरूरी है? कोई भी दाई है, एक दाई गया था दूसरा पहले दाई मौजूद है। तो ये जो बात कही थी एक बड़े आदमी ने जो कौम का बड़ा समझा जाता है लेकिन वो पढ़ा लिखा कुछ नहीं है, बगैर पढ़ा लिखा है, उसने इस तरह की पैगंबर की तौहीन कर दी और ये कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर गए तो पीछे गुमराही फैली। बहरहाल ये जो गुमराही फैली थी कुरान करीम में है कि कुरान करीम से हिदायत भी मिलती है और गुमराही भी पैदा होती है। तो अल्लाह ताला की ये आलम ऐसा है कि यहाँ हिदायत के भी असबाब हैं और गुमराही के भी असबाब हैं। तो अगर पहले से बताकर जाते कि मैं 40 दिन के लिए जा रहा तो फिर ये गुमराह सामने को ये मौका गुमराह करने का न मिलता। वो 30 दिन के लिए गए और हजरत 30 दिन बता कर गए और फिर उसने काम पूरा नहीं हुआ और 10 दिन का इजाफा हुआ तो गुमराही का सबब बना, तो ये अलग मसला हुआ। अल्लाह ताला का जो मंशा था अल्लाह जैसे चाहते थे ऐसा हुआ। फिर ये जो उन्होंने कहा कि 5,80,000 गुमराह हो गए, ये भी मुहम्मल बात है। कहां से कुरान में कहां है 5,80,000 गुमराह हुए? गुमराह हुए, सामरी ने बछड़ा बनाया तो लोग गुमराह हुए, पूजने लगे। कितने गुमराह हुए अल्लाह जाने कितने हुए? 5,80,000 कहां से लाए हो? कि तफसीरों में लिखा है। इन तफसीरों में लिखे का क्या मतलब है? उन मुफस्सिर के ऊपर कोई वही आई और अक्ल नहीं कबूल करती। पैगंबर मौजूद है, मोमिनीन मौजूद हैं, तो कुछ लोग तो गुमराह हो सकते हैं, 5,80,000 गुमराह नहीं हो सकते। इसलिए ये फिगर 5,80,000 का ये फिगर भी मुहम्मल फिगर है। तो मैं असल समझा ये रहा था कि ये जो इतना 40 दिन दूर पर रहकर तौरात हुई क्यों? इसलिए कि तौरात नाजिल होती थी जिब्राइल का कलाम होता था या जिब्राइल हुजूर के कल्ब मूसा अलैहिस्सलाम के दिल पर नाजिल करते थे और मूसा अलैहिस्सलाम अपने अल्फाज में तौरात लिखते थे। इतनी तफसील काफी है और ज्यादा तफसील करूंगा तो सारा वक्त इसी में हो जाएगा। तो हजरत नानोत भी कुद्दसा सिर्रुहू ने ये बात लिखी है और तमाम तफसीरों में इसके खिलाफ होगा मगर उनके पास दलील कुछ नहीं। बस एक आदमी लिखता जाता है तो सब नकल करते जाते हैं कि ये सादे का सब किताबें अल्लाह का कलाम, अल्लाह का कलाम, अल्लाह का कलाम, ये सब नकल करते जाते हैं, दलील किसी के पास कुछ नहीं। तो अल्लाह का कलाम ये कुरान है और इससे पहले की किताबें ये अल्लाह की किताबें थी। कलाम या तो जिब्राइल का था या पैगंबर का था क्योंकि उन किताबों के लिए बका नहीं था, इसलिए लोगों ने उन किताबों में हेर फेर कर दी। जैसे हदीसें हैं ये वही हैं लेकिन कलाम हुजूर का है, लिहाजा हदीसों लोगों ने घड़ घड़ करके हदीसें घुसा दी। ये तो मुहद्दिसीन किराम ने बड़ी मेहनत करके हदीसों को अलग कर किया, वरना अगर न करते तो कुछ पता ही नहीं चलता कि उसमें सही हदीस कौन सी घड़ी हुई, हदीस कौन सी। और बेशुमार किताबें लिखी गई। मेरे भाइयों, हजरत शाह वलीउल्लाह साहब अलैहि रहमान ने हुज्जतुल्लाहिल बालिगा में किस्म अव्वल के आखिर में एक बाब कायम किया है, बाब तबकात को तबकात कुतुबिल हदीस, हदीस की किताबों के कैटेगरिया दर्जात। हजरत ने फरमाया कि पहले तबके में सिर्फ तीन किताबें हैं, मुअत्ता मालिक, बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ। दूसरे तबके में
चार किताबें हैं जो सुनन कहलाती, सुनन तिर्मिजी, सुनन अबू दाऊद, सुनन ये सुनन, फिर तीसरा तबका, चौथा, फिर पांचवा, ऐसे पांच तबके किए। फिर हजरत ने फरमाया कि जो पहला तबका है इसकी तो तमाम सनदे सही हैं, उसके बाद के जो तबकात हैं उनमें सही हदीसे भी हैं, ज़ईफ हदीसे भी हैं, तिर्मिजी में, अबू दाऊद में, नसाई में, इब्न माजा में ज़ईफ हदीसे भी हैं, बल्कि बात तो कहते हैं कि मौजू हदीसे भी इब्न माजा में है। फिर और उससे नीचे जो उतरोगे पांचवें तबके की किताबों में तो शाह साहब ने लिखा कि शायद कोई हदीस सही हो। मैं एक मिसाल दूं, मेरे एक दोस्त हैं दुबई में, इब्राहिम भाई नेजा, वहां एक किताब हुकूमत ने छापी, मुस्नद फिरदौस, कई जिल्दों में, और उस पर गवर्नमेंट ने करोड़ों रुपए खर्च किया है, पूरी टीम है जिसने हाशिए लिखे हैं और वो किताब छपी तो कई जिल्दों में है। तो वो पूरा सेट जो पैक लेकर के यहां बॉम्बे आए और बॉम्बे आकर के यहां से कॉरियर के जरिए से मुझे देवबंद रवाना किया। देवबंद आए तो मैंने खोला, मैं बड़ा मुझे फोन किया था कि मैं किताब आपके लिए बड़ी शानदार किताब लाया हूं, ऐसी है वैसी है, मैं बड़े इंतजार में था। आई, मैंने खोली, अब जो जिल्द जहां से खोलता हूं, जो हदीस पढ़ता हूं पढ़े तो हाशिए में लिखा है हाजा हदीसुन मौदून, हाजा हदीसुन मौदून, हर हदीस के बारे में लिखा ये घड़ी हुई हदीस। मैंने तालिब इल्म से कहा कि इसे उठा कर अंदर रख दे, और मैंने इब्राहिम भाई को फोन किया कि तुम खामखा ये किताब लाए, इतना मेहनत करके लाए हो, या मुझे तो कोई फायदा नहीं इससे हुआ। तो ये जो पांचवें तबके की किताबें हैं उसमें तो शायद कोई हदीस सही है। और शाह वलीउल्लाह साहब अलैहिर रहमान ने फरमाया कि ये जो पांचवें तबके की किताबें हैं ये गुमराह फिरकों का सारा मेटेरियल इनमें से इन्होंने लिया है, गुमराह फिरके सारा मेटेरियल अपना इन्हीं किताबों से लेते हैं। मेरे भाइयों, कहना यह है कि आज हम देवबंदियों का भी यही हाल हो गया है कि हमारे यहां ये पांचों तबकों की किताब है, बुखारी मुस्लिम के दर्जे की हो गई, बस तो अनाप शनाप एक रिवायत है और हवाला दे दिया कि फला किताब में है। अरे फला किताब में है, वो किताब किस दर्जे की है और उसकी सनद क्या है और काबिले एतबार हदीस है या नहीं, बस कहते हवाला दिया है। अरे हवाला तो दिया है मगर किस किताब का दिया है। तो हजरत शाह वलीउल्लाह साहब अलैहिर रहमान ने फरमाया है कि तमाम गुमराह फिरकों का मेटेरियल इन्हीं किताबों में से लिया गया। आज हम देवबंदियों का हाल ये है कि बस किसी भी हवाला दिया है। अरे हवाला तो दिया है मगर किस किताब का दिया है और उस किताब की हदीसों की हैसियत क्या है ये तो देखो। अगर इसका ख्याल नहीं रखा जाएगा तो फिर हम देवबंदी नहीं रखेंगे, नहीं बन रहेंगे, हम गुमराह होकर बरेलवी हो जाएंगे। बरेलवियों के यहाँ यही है कि जो भी हदीस मिल जाए उस पर मौजू है या गैर मौजू है उससे कोई बहस नहीं। हमारे यहाँ भी यही सिलसिला अब शुरू हो गया है। और उसके अलावा जो बुजुर्गों की करामात की जो हिकायतें हैं उन हिकायतों को हदीस समझ लिया गया है। और याद रखो ये करामतों की हदीसें हैं, इनमें 50% तो घड़े हुए वाकयात हैं, वो वाकयात हैं ही नहीं, उनके मरने के बाद घड़े हैं। एक बुजुर्ग जब तक जिंदा होता है उसकी कोई करामत नहीं, बस मरा तो धड़ाधड़ सवाने आती हैं और बेशुमार करामतें पैदा हो जाती हैं। तो ये जितनी बुजुर्गों की करामतों की हिकायतें हैं उनमें से 50% तो घड़ी हुई हैं, और 50% जो करामतें सही हैं उनमें 50% नमक मिर्च लगाकर चटपटा बनाया है। और याद रखो मेरे भाइयों, इन करामतों की हिकायतों से अकाइद साबित नहीं होते लेकिन अकाइद बिगड़ते हैं। इन करामतों की हिकायतों से अकाइद बिगड़ते हैं। लोग कहते हैं ऐसा हो नहीं सकता, अरे सब हो सकता है लेकिन हुआ इसकी दलील चाहिए। गढ़ करके तूने कह दिया कि फला बुजुर्ग से ऐसा करा। मैं मिसाल दूं, एक तसव्वुफ की बहुत अहम किताब है रिसाला कुशेरिया। उस रिसाला कुशेरिया में एक बाब है कि खाना कम खाओ, ज्यादा खाना खाना ठीक नहीं। उसमें एक बुजुर्ग का किस्सा लिखा है कि वो 40 दिन में एक लुकमा खाते थे, 40 दिन में एक लुकमा खाते थे। अब ऐसी हिकायत है, अल्लाह जाने
वो तो सही भी है या नहीं है। दारुलूम के एक उस्ताद बैठे थे, मैंने उनको सुनाया कि देख देखी साहब आपको शेरिया में लिखा है कि ये बुजुर्ग 40 दिन में एक लुकमा खाते थे। तो वो उस्ताद कहने लगे जेब में दाएं जेब में बादाम और बाएं जेब में काजू भरे रहते होंगे, खाते रहते होंगे। बहरहाल मैंने ये बताया कि गाले का हाजा नहीं आया, गाले का क्यों आया? वो किताब, वो अल्लाह की किताब हिदायत है, वो अल्लाह की किताब इशारा है लोहे महफूज में, जो पहला पैकर। असल कुरान तो है अल्लाह का कलाम, जो कलाम नफसी है उसकी तरफ तो इशारा नहीं हो सकता, लेकिन जो उसका पहला पैकर आया लोहे महफूज में, जो उसने पहला वजूद पाया उसकी तरफ इशारा किया कि ज़ालिका, वो जो लोहे महफूज में जो पहला कुरान का पैकर मुतवसल हुआ है वो अल्लाह की किताब, ये हिदायत है। अगर तुम्हें हिदायत चाहिए तो इस अल्लाह की किताब को पढ़ो, समझो और इस पर अमल करो। फिर उसके बाद फरमाया कि ला रही वफी। ला रही वफी का क्या मतलब? इसके दो मतलब है। एक ला रही बफी का मतलब ये है कि वो अल्लाह की किताब है। अल किताब में जो अलिफ लाम है ये अहदे जहनी का है, यानी वो अल्लाह की किताब हिदायत है, वो अल्लाह की किताब है। इसकी क्या दलील? ला रही बफी डेफिनेटली कतई यकीनी बात है कि वो अल्लाह की किताब है, दूसरा कोई एहतमाल ही नहीं उसमें। एक मतलब तो यह ला रही वफी, ला रही वफी यानी उसके किताबुल्लाह अल्लाह की किताब होने में कोई अदना दर्जे का कोई डाउट नहीं है, कोई शक नहीं है। दूसरा मतलब ये है कि पूरे कुरान करीम में कोई ऐसा मौका नहीं है जहां आप एतराज करें कि ये बात गलत मालूम होती है, ऐसा कुरान में कोई नहीं है। दूसरा मतलब है, लेकिन एक जब ये जोड़ेंगे आपको खबर के बाद खबर बताएंगे तो अल्लाह, वो अल्लाह की किताब, उसके अल्लाह की किताब होने में कोई अदना दर्जे का शक को शुबा नहीं। फिर उसके बाद वस्व आया कि वो इतने अहम किताब है कि उस किताब पर के मोहताज हैं हर एक, बड़े से बड़े लोग। देखो आज पहले जो बड़े बड़े शहर हो गए, बॉम्बे जैसे, कलकत्ता जैसे, लंदन जैसे, न्यूयॉर्क जैसे बड़े बड़े शहर हो गए, तो उसके लिए गाइड बुक होती थी, जो ड्राइवर अपने पास रखते थे और उसके जरिए सहारे से वो मंदिर पर पहुंचते थे। अब वो जमाना चला गया, अब सैटेलाइट का जमाना आ गया, तो अब GSP लग गया कारों के अंदर, उसको खोल लेते हैं और जहां मंदिर पर पहुंचना हो पहुंचे। जो शख्स लंदन का रहने वाला है, न्यूयॉर्क का रहने वाला है, बॉम्बे का रहने वाला है, कलकत्ते का रहने वाला है, वो अगर कहीं बाहर से आएगा तो वो इस अपने शहर के अंदर अपने घर अपनी मंजिल पर पहुंचना चाहे वो भी नहीं पहुंच सकता है। अब शहर इतने बड़े हो गए हैं कि उनको भी GST खोलना पड़ता है, गाइड के लाइन रखनी पड़ती है साथ में। तो ये दुनिया ऐसा भूल भुलैया है, यहाँ खैर और शर दोनों का मजमुआ एक साथ है। यहाँ रास्ते में से कांटों भरे खेत में से बच करके, कांटे न लगे इस तरह से गुजर करके मंजिल पर पहुंचना, अल्लाह तक पहुंचना, ये गाइड बुक के बगैर मुमकिन नहीं है। और वो गाइड बुक हरेक को चाहिए, अंबिया को भी चाहिए। खुद नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिन पर कुरान करीम नाजिल हुआ है, सबसे ज्यादा कुरान हुजूर पढ़ते थे। रात को तहज्जुद में एक रकात में पूरी सूरह बकरा पढ़ते थे। हम तो दो दिन में तरावी में पढ़ते हैं, एक रकात में हुजूर सूरह बकरा पढ़ते थे, दूसरे में आले इमरान पढ़ते थे, तीसरे में निसा पढ़ते थे, चौथे में मायदा पढ़ते थे। यानी सवा मंजिल, पहली मंजिल सूरह निसा के खत्म पर खत्म हो जाती है, मायदा से दूसरी मंजिल शुरू होती है, चौथी रकात में पूरी सूरह मायदा भी पढ़ लेते थे। इतना लंबे तिलावत करते थे और खड़े खड़े पढ़ते थे, बैठकर भी नहीं, और पैर वरम कर जाते थे और पैर फट जाते थे। ये सब मेहनतें क्यों थी? ये जो पढ़ना था वो बेखबरी के साथ यालमुन तालमुन वाला पढ़ना नहीं था, ये तो पढ़ना समझकर पढ़ना था, और उसमें जो कुछ रहनुमाई थी उस रहनुमाई पर अमल करने के लिए पढ़ना था। इसलिए मेरे भाइयों,
متقی تقوا کے دو درجے ہیں, نیچے کا اور اوپر کا. نیچے کا درجہ کیا ہے؟ کفر و شرک سے جو بچ گیا وہ متقی ہے. اور آخری درجہ کیا ہے؟ ما سوا اللہ سے جس نے نظر پھیر لی وہ آخری درجے کا ولی. یہ جو ما سوا اللہ سے اللہ کے علاوہ سے نظر پھیر لے وہ تو اللہ کا ولی ہو گیا, اور یہ جو کفر و شرک سے بچ گیا یہ مسلمان, اس کا نام ہے مسلمان. مومن جو ایمان لایا اللہ پر اور اللہ کے رسول پر, یعنی کفر و شرک سے اسے توبہ کر لی. تو ہر متقی کے لیے, چاہے وہ آخری درجے کا متقی ہو یا اول درجے کا متقی ہو, سب کے لیے یہ قرآن کریم گائیڈ بک ہے, سب کے لیے رہنما کی رہنمائی کرتی ہے. یہ پہلی آیت میں یہ مضمون بیان کیا گیا. اب اس کے بعد آگے آیتوں میں یہ ہے کہ متقی یعنی جو نیچے کا سب سے نیچے کا درجہ ہے, متقی یعنی مسلمان. مسلمان کون ہے؟ مومن کون ہے؟ ایمان کے تحقق کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں؟ پھر الذین یؤمنون بالغیب سے الذین سے متقین کی صفت آ رہی ہے. یہ مضمون کل آئندہ بیان کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اب اس کے بعد میں سوالات کے جوابات لیتے ہیں.